हेलो गाइज, वेलकम टू माय ब्लॉग में आप लोग का स्वागत बता। हाई देखी गाइज जौन के हम सुबह सुबह आ चुकल बानी के गाना पर जौन के हमारे किशन भैया बने भाई। किशन भैया बैरिंग बैठा तने देख सकता लो भाई। अभी वो आसर है बैरिंग बैठा चुकल बने और है नया बैरिंग वाड़ी से जौन की आइयो किसने भाई हवन ये दोनों जन मिता हुआ लो। हाँ ये बताओ तन थोड़ा और ढकेल दे। देख सकता लो नया बैरिंग बा सब कुछ है ना बा। जॉक लगा दल बने उठा दल बने अपन ट्रैक्टरवा का हंडिलिया टूट गया सुबह सवेरे। किशन भैया बनाया तने और किशन भैया अपन दुकानी के नाम हम बताइबा कुछ हो। कुशवाहा मोटर गैरेज विजयपुर गोरे रोड से देख सकता लो ये दुकान है भाई। नंबर वो बोल दे अपन किशन भाई बोल दे।